उत्तर पश्चिम भारत में बारिश बर्फबारी से बदलेगा मौसम। पश्चिमी हिमालय क्षेत्र और उत्तर पश्चिम भारत के राज्यों में मौसम करवट लेने वाला है। आईएमडी के अनुसार 17 से 20 फरवरी तक उत्तर पश्चिमी भारत के राज्यों में बर्फबारी और बारिश की गतिविधियां देखने को मिलेगी। इस पश्चिमी विक्षोभ का असर 17 फरवरी से उत्तर पश्चिम भारत के राज्यों में देखने को मिलेगा। मौसम विभाग के अनुसार 17 से 22 फरवरी के बीच उत्तर पश्चिम भारत के ज़्यादातर राज्यों में आंधी के साथ बारिश और बर्फबारी की गतिविधियां देखने को मिलेगी। परवीन सिंह, नई दिल्ली से।